हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब लोग। तो ये टाइम है दोपहर का 2:05 हुए हैं और कुछ ही पीछे भी है घड़ी 2:15 हो गए होंगे। तो अथक अपने लैपटॉप में चलाता रहता है, अपनी जो भी वीडियो चलानी है या कुछ भी है अपने टाइम को पास करता रहता है। तो कल उसकी मम्मी कई चीज़ें लाई थी उसके लिए। तो ये देखिए थैला भर के उसके लिए चीज़ लाई और कई चीज़ें भी लाई। लग रहा है जुकाम बहुत ज़्यादा, क्योंकि अभी घूम के आया ना, कई ठंडी जगह पे घूम के आया मामा मम्मी के साथ। तो उसको क्या है कि थोड़ा सा जुकाम लग गया। तो दवाई तो काफ़ी दिला दी उसको, लेकिन उसके ठीक नहीं हो रहा है। तो मैं सोच रही हूँ कि उसको काढ़ा दे दूँ। मैं एक काढ़ा बनाती हूँ, उससे वो काफ़ी सही हो जाते हैं बच्चे। इलू को भी दे देती थी, पहले इलू भी रहने आई थी तो उसको भी जुकाम वगैरह हो जाता था तो मैं दे देती थी। और अब इसको भी हो रहा है, दवाई काफ़ी दे चुके हैं लेकिन ठीक नहीं हो रहा। तो मैं सोचती हूँ इसको काढ़ा बना के दे देती हूँ। और मेरी खुद की भी तबीयत ठीक नहीं है, काफ़ी सांस फूल रही है मुझे। सुबह तो एक बार टिफिन बना के शिप्रा का, फिर मैं सफाई वगैरह करके सो जाती हूँ। फिर बहू चली जाती है रोटी बना के, कॉलेज चली जाती है या क्लिनिक चली जाती है। इस बीच में खाना वाना हम लोग खा लेते हैं, क्योंकि अथक अकेला नहीं खाता है खाना, तो उसको भूख लगती है। मामी मामा उसके आते हैं लेट, फिर उसके साथ हम लोग खा लेते हैं, क्योंकि उससे अकेले नहीं खाया जाता है। तो पहले तो हम खाते थे, बहू बेटे के साथ में खाना खा लेते थे, लेकिन अब शिप्रा भी चली जाती है, अथक अकेला खाना नहीं खाता है। कहता है खा लूंगा, लेकिन फिर हम उसके साथ खा लेते हैं। अकेले हम भी खाना खाते हैं, तेरे को भी खिलाते हैं। तो खाना खाने के बाद वो काम हो गया। बेटे बहू भी आए, वो भी खाना खा के ऊपर सोने चले गए। उसके बाद भी काफ़ी टाइम बचा है और इसको क्या है, खांसी आई जा रही है। तो मैंने सोचा कि काढ़ा बना देते हैं इसके। तो चलिए बनाते हैं काढ़ा। फिर पानी उबलने को रख दिया है मैंने। इसमें ये थोड़े से तुलसी के पत्ते डाल रही हूँ मैं। दो तीन लौंग डाल रही हूँ, ज्यादा डार्क चीज नहीं डालनी चाहिए बच्चों के जैसे। एक दो लौंग, और बिना पीसे डाल रही हूँ, बस इसमें स्वाद आ जाएगा, थोड़ा इसका रस आ जाएगा। थोड़ी सी काली मिर्च डालूंगी, बिल्कुल थोड़ी सी। अदरक मेरे पास सूखा हुआ है, पर इसका स्वाद आ जाएगा। तो लौंग डाल दी, काली मिर्च डाल दी, तुलसी डाल दी, अदरक डाल दिया। अब इसको उबलने दूंगी, बिल्कुल आधा हो जाएगा ना। पानी 1 कप डाला था मैंने। तो जब आधा हो जाएगा तो थोड़ी सी चीनी डाल दूंगी, उसको खारा ना लगे इसलिए। गुड़ हो तो गुड़ डाल सकते हैं, गुड़ नहीं है मेरे पास। मैं चीनी डाल दूंगी, इससे उसको थोड़ा सा मिठास लगेगा ना, तो ले लेगा। और लास्ट में डाल दूंगी हल्दी थोड़ी सी। तो हल्दी एंटीबायोटिक होती है, तो उससे थोड़े उसकी जो गले की खराश है वो ठीक हो जाएगी। थोड़ी सी हल्दी डाल दूंगी। हल्दी उसको भाती नहीं है, पर डाल देती हूँ। मैं उसको बोल के आई हूँ कि हल्दी डालूंगी थोड़ी सी। इसी तरह आप चाय भी बना सकते हैं, हल्दी नहीं डालें, मतलब बाकी ये सारी चीजें डाल के और चाय की पत्ती डाल के बड़े लोग भी पी सकते हैं, तो उससे खांसी जुकाम ठीक हो जाता है।
थोड़ी सी चीनी डाल देती हूँ। ये देखिए इसमें रंग भी अच्छा आ गया है और ये बहुत स्वादिष्ट लगता है पीने में। तो ईलो अथक को तो बहुत अच्छा लगता है ये काढ़ा, वो पी लेते हैं आराम से। तो उबल जाएगा तो मैं इसको छान के दे दूंगी। स्कूल तो खुल गए हैं थक के, लेकिन पहले तो घूमने चला गया और फिर आते ही उसकी तबीयत ऐसी हो गई, तो छुट्टी में है, अब सोमवार से भेजेंगे स्कूल। तो उसके पापा ने इतनी चीजें दिला रखी हैं उसको, मोबाइल भी अच्छा सा दिला रखा है, लैपटॉप भी दिला रखा है, तो वो उसमें अपना मन लगाता रहता है। बोलता है मेरे पापा भी नहीं है, मम्मी भी चली जाती है, तो बस मेरे पास बैठा रहता है और मन लगाता रहता है पूरे दिन, अपना वीडियोस बनाता रहता है गेमिंग वगैरह की। बोलता है मेरा चैनल खूब चलेगा नानी। मैं कहती हूँ चल तू बना ले। तो इससे उसका क्या है, मन लग जाता है। फिर स्कूल जाएगा तो हाँ सारा फिर होमवर्क वगैरह करेगा, कुछ होमवर्क है वो कर लेता है। तो उसकी मम्मी आती है उससे पहले वो अपना होमवर्क कर लेता है। होमवर्क अभी हुआ है उसका सारा, तो बस अपना दिन ऐसे निकाल लेता है। फिर 5 बजे जब मम्मी की छुट्टी हो जाती है, उसका फोन आता है मम्मी का, तो फिर बस वेट करने लगता है। फिर सब खेल छोड़ देता है अपने, फिर अपने बाहर जाके इधर उधर देखता है मम्मी कब आएगी। तो मम्मी 5:45 पहुंच जाती है यहाँ पर। तो कभी लेट हो जाती है तो नानी मम्मी नहीं आई, मम्मी नहीं आई, नानी मम्मी नहीं आई, मम्मी नहीं आई करता रहता है। तो वो बेचारा कैसे टाइम निकालता है पता नहीं है। जब हमारा बड़ों का टाइम ही नहीं निकलता है तो उसका पता नहीं कैसे निकलता है टाइम। 6 पता नहीं कैसे बजती है। सुबह उठता है तो उठते ही उसके मम्मी के जाने का हो जाता है कि उसकी मम्मी जाने के लिए तैयार होती रहती है। तो बड़ी मासूम निगाहों से वो देखता रहता है अपनी मम्मी को कि मम्मी तो अब जाएगी। उसके बाद मम्मी को बाय करके फिर में खेलने लगता है, फिर नहा लेता है। अभी तो मैंने उसको नहलाया भी नहीं, उनका बुखार हो जाए। फिर अपना मन लगाता रहता है, चुपचाप करते, कोई तंग नहीं करता हम लोगों को। कभी ये भी नहीं कहता कि भूख लग रही है। हमें उसके भूख का, प्यास का सब ख्याल रखते हैं। बहुत ही सीधा हो गया। पहले जरूर नटखट था लेकिन बिल्कुल सीधा हो गया, बैठा रहता है। बस काढ़ा उबल गया है, उसको देती हूँ। आधा कप हो गया है, मैं उसको देती हूँ। थक काढ़ा पी रही, थोड़ा ठंडा हो जाए ना तब पीना। पी के बताना कैसा है ना। खूब देखे पीना। तो अथक को अच्छा लगता है ये काढ़ा, और इसको थोड़ा आराम भी मिलता है गले में। ऐसा काढ़ा आप भी बना सकते हैं बच्चों के लिए। बिल्कुल कम चीजें डालें उसमें, लौंग वगैरह, अदरक है, लौंग है, हल्दी है, तुलसी के पत्ते हैं, काली मिर्ची है। इससे स्वादिष्ट भी हो जाता है। थोड़ी चीनी या गुड़ डाल दें, गुड़ ज्यादा गुड़ करता है, और मेरे पास गुड़ नहीं था इसलिए चीनी डाली। तो ये काढ़ा क्या है कि इस गले की खराश दूर हो जाती है और थोड़ी इसको नींद भी आ जाएगी। अब अथक को थोड़ा आराम मिल रहा है, थोड़ी देर में सो जाएगा ये। बहुत देर से खांसी आ रही थी इसको, गले में खराश हो रही थी, तो अब इसको आराम मिल जाएगा और सो जाएगा ये थोड़ी देर।